सब्सक्राइब कीजिए पच्चीस मोटिवेशन टिप्स को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आपको मेरी वीडियो मिले सबसे पहले। पच्चीस मोटिवेशन टिप्स में तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है बजीज़ को अगर नज़ला हो जाए तो उसको क्या दिया जाए। तो बजीज़ को नज़ला हो जाए तो सबसे बेस्ट है एरिनेक सिरप। ठीक है, आपके बजीज़ को अगर नज़ला हो गया है तो आप दे दें एरिनेक। ये बुखार के लिए भी आता है, ठंड लग जाए जब भी आता है, फ्लू के लिए जब भी यही दे एरिनेक। तो ये देखें एरिनेक सिरप बेस्ट है। एंटीबायोटिक ना दें, एंटीबायोटिक से बर्ड्स को बहुत नुकसान होते हैं। वक्ती तौर पे तो ठीक हो जाएगा। ये देखें, ये आप पढ़ें उर्दू में। ठीक है, ये देखें आप पढ़ सकते हैं, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, फ्लू से आराम के लिए तो ये बेस्ट है। बजीज़ के लिए अगर नज़ला हो जाए, बुखार हो जाए, जैसे फुला लेता है अपने आप को, तो ऐसी हालत में ये दे दें आप एरिनेक सिरप। ये किस तरह देना है तो ये मैं आपको बताता हूँ। और दूसरी बात ये है कि इनको मिनरल वाटर पानी हो तो उसमें दे दो, ज़्यादा बेहतर है, जल्दी ठीक हो जाते हैं। अगर मिनरल वाटर पानी आप नहीं ले सकते तो आप उबला हुआ पानी हो या फिर साफ़ सुथरा पानी हो, तो जिस बजीज़ को आपको देने हैं सबसे पहले तो उनको अलग करके अलग कैच में डालें। और दूसरी बात ये है कि ये डी ले लें आप। ये देखें पॉट है, डी पॉट। ठीक है, ये छोटा है, ये सिंगल जैसे एक होता है, ये एक जोड़ा या ज़्यादा होते हैं, एक जोड़ा हो जाए कम से कम या उससे ज़्यादा हो जाए तो उसको इस डी के अंदर दें आप। ठीक है, ये भर लिया हमने पानी। तो अब किस तरह इसमें मिलाना है, ठीक है, वो मैं आपको बताता हूँ, तो आप सुनते जाइए। सबसे पहले तो आपको लेनी पड़ेगी एक सिरिंज। ये वाली सिरिंज बिल्कुल छोटी सिरिंज होती है। ठीक है, तो ये सिरिंज हम भरेंगे आप एरिनेक सिरप इस सिरिंज के अंदर। ये पूरी सिरिंज एक आप भर लें। ठीक है, ये इसको खोलते हैं, इसका ढक्कन, और ये सिरिंज इससे भर ली। ये देखें इस तरह पूरी सिरिंज आप भर लेंगे। ठीक है, और सिरिंज बिल्कुल बारीक वाली सिरिंज जो होती है वो लेना पड़ेगा, मोटी सिरिंज नहीं लें। ऐसा नहीं आप कहीं मोटी सिरिंज डाल दें तो मसला हो जाए, ज़्यादा भी ना दें। ये इस पानी के अंदर आप सारा जैसे सिरप डाल दें। ठीक है, ये आप देख रहे हैं, इस पानी के अंदर डाल के इसको अच्छी तरह हल कर दें, अच्छी तरह हिला लें मतलब। और दूसरी बात ये ख्याल रखिएगा कि इनको प्लास्टिक के बर्तन में ही दिया जाए, क्योंकि दवाई जो है मिट्टी के अगर आप उसमें देंगे, मिट्टी के बर्तन जो आते हैं उसमें देंगे तो उसमें दवाई एब्जॉर्ब कर लेगी, वो बैठ जाएगी नीचे, वो एब्जॉर्ब हो जाएगी। तो प्लास्टिक को उसमें देंगे तो वो ठीक रहता है। ठीक है, तो प्लास्टिक के पॉट वगैरह, प्लास्टिक के फीडर वगैरह, फीडर से बेहतर ये है डी में दिया करें। दवाई कोई भी दें, ये बेस्ट होता है पॉट। इससे अच्छी तरह हिला लें ताकि मिक्स हो जाए इसमें सिरप। ये देखें, ठीक है, अब ये अच्छी तरह मिक्स कर दें ताकि कोई कहीं नीचे ना जमा रहे, पानी में बिल्कुल मिक्स हो जाए, हल हो जाए। ठीक है, तो हम डालते हैं छोटे डी में। ये अब देंगे हम इसको। ये वही मादी है जिसकी आंखें भी ख़राब हैं, तो इसकी वीडियो भी मैं डालूँगा कि किस तरह इसकी आंखें सही होती हैं, इसके बारे में भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूँगा। ठीक है, तो मेरी अगर कोई पिछली वीडियो देखनी हो आपको तो वो मैं आई बटन पे दे दूँगा, तो आप आई बटन पे देख लीजिएगा। ठीक है, ये देखें, ये इसमें डाल दिया मैंने। ठीक है, अब ये थोड़ी देर बाद मादी खुद ही पिएगी। और दूसरी बात ये है कि इसका तरीका ये है देने का कि इन परिंदों को जो है ना आप पिछली शाम को पानी हटा देना, और सुबह के तो यानी सुबह के टाइम पे 8 बजे के टाइम पे, ये मैं 8 बजे के टाइम पे दे रहा हूँ, इन्हें दवाई वाला पानी दें ताकि प्यासे हों उस टाइम पे पिएंगे। दूसरी बात ये है कि इनके करीब खड़े रहेंगे तो ये पिएंगे नहीं, आपको हट जाना पड़ेगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखें, ये नर जो है वाइट कलर का रेड आइज़ का, इसको नज़ला हो चुका है, और एक पट्टी इसके साथ लगा है, उसको भी नज़ला है, दोनों को नज़ला है। तो मैं एक ही केज में रख के उनको दे रहा हूँ। ठीक है,
ये देखें, ये अब पीने की कोशिश कर रहा है, आहिस्ता आहिस्ता नीचे आएगा। तो ये मेरी वीडियो आपको इस तरह की अगर पसंद आए और आप चाहते हैं मैं और भी वीडियो बनाऊं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें, ठीक है। और अगर आप इस चैनल पे नए हो बिल्कुल, तो सबसे पहले तो ये करें कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें मेरे हौसला अफजाई के लिए, ताकि मैं इस तरह की और अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए बनाता रहूँ। ये देखें, क्या आप देख रहे हैं, ये नर नीचे आया और अब ये पीने की कोशिश कर रहा है, लेकिन मेरे हाथ में कैमरा है तो इस वजह से कैमरे को देख के परिंदे थोड़े घबराते भी हैं, ठीक है। तो ये मैं इसकी चुपके से वीडियो बनाऊंगा। ये पीने की कोशिश कर रहा है लेकिन मेरे हाथ में कैमरा है, मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, इस वजह से थोड़ा डर रहा है। ये मेल है, रेडाइज का मेल है, बड़ा ज़बरदस्त और साइज़ भी बड़ा ज़बरदस्त है, इसका अंडर साइज़ है। वो पट्टी जो मेरे पास निकली थी उसके साथ मैंने लगाया है और माशाल्लाह ये जोड़ा भी लग चुका है और अनकरीब ये ब्रीड भी करेगा। नज़ला ज़ुकाम से ये ठीक हो जाए। और कम से कम आपको ये जो देना है ये 3 दिन, प्रॉपर 3 दिन आपको देना है। तो इंशाल्लाह 3 दिन के बाद आप देखें इसको नज़ला ख़त्म हो जाएगा। ये देखें, कम से कम 3 दिन आपको देनी, कोई भी दवाई ऐसी हो, बुखार हो चाहे कुछ भी हो, तो आपको 3 दिन तक देनी है। तो ये भी तो पी नहीं रहा है, मैंने कैमरा रख दिया एक साइड पे, लेकिन चलें जब पिएगा जब मैं आपको वीडियो बनाऊंगा, इसी वीडियो में देखेंगे। ये देखें, ये पी रहा है, आप देखा आपने, ये पिया और ये छलांगे लगाई, पानी का जायका चेंज था तो इसने थोड़ी छलांगे लगाई। तो ये पूरे दिन में जितनी बार प्यास लगेगी इनको ये पीते रहेंगे और इनको इंशाल्लाह फ़ायदा पहुँचता रहेगा। तो थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो और सब्सक्राइब करें। ये देखें आप।